अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही झटपट चॉकलेट पेस्ट्री की रेसिपी लाई हूँ, जो हम 10 मिनट में माइक्रोवेव में रेडी करेंगे। ये झटपट 10 मिनट में जो है माइक्रोवेव में आपकी बहुत ही मज़ेदार चॉकलेट पेस्ट्री जो है वो रेडी हो जाती है। आइए अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। इसके लिए मुझे चाहिए 1 कप मैदा, 2/3 कप चीनी, रेगुलर चीनी है, ठीक है, देख लें आप। 1/4 कप पानी, 1/4 कप दूध, हाफ कप प्लस 2 टेबलस्पून कोको पाउडर, 3/4 कप ऑयल। सॉरी व्यूअर्स, इसमें थोड़ा सा कोको पाउडर चला गया था डालते हुए और 2 अंडे रूम टेम्परेचर पर होने चाहिए आपके अंडे, और दूध जो है वो रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए। पानी भी मैंने रूम टेम्परेचर पर ही लिया है, ठीक है। एलमंड एसेंस डालेंगे इसमें थोड़ा सा, 3/4 टीस्पून बेकिंग पाउडर, 3/4 टीस्पून बेकिंग सोडा, ठीक है। आइए अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने क्या करना है, एक ब्लेंडर में हम सबसे पहले डालेंगे 2 अंडे जो हमारे रूम टेम्परेचर पर होने चाहिए। अंडे आप देख लीजिएगा ख़राब ना हो, ठीक है। साथ ही इसमें डालेंगे हम ऑयल। यहाँ पर मैं जो है डालडा का ऑयल यूज़ कर रही हूँ। आप ऑयल वो लीजिएगा जिसमें स्ट्रॉन्ग स्मेल ना हो, ठीक है। फिर ऐड करूँगी पानी, दूध, चीनी, ये देखिए रेगुलर चीनी है। आप चाहे तो आप पाउडर शुगर भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें तो चीनी बढ़ा सकते हैं, ठीक है। अब इसको अच्छी तरह ब्लेंड कर लूँगी। ये देखिए व्यूअर्स, मैंने ब्लेंड कर लिया, तो मैंने इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया था। ये देखिए क्रीमी मिक्सचर हमारे पास जो है वो रेडी हो गया है, ठीक है। क्रीम मिक्स में बस रेडी हो गया ये। अब इसमें जो हम हैं सबसे डालेंगे कोको पाउडर। कोको पाउडर भी हम थोड़ा सा करके ऐड करेंगे, मिक्स करते जाएंगे ताकि हमारे इसमें जो केक का बैटर है, पेस्ट्री का बैटर रेडी कर रहे हैं, उसमें जो है लम्स ना बने, ठीक है। 2 पोर्शन करके डालेंगे और इसको हम मिक्स करते जाएंगे, स्मूथ सा बैटर रेडी कर लेंगे, ठीक है। यहाँ मैंने कोको पाउडर जो है वो हाफ कप प्लस 2 टेबलस्पून लिया है, ठीक है। देखिए व्यूअर्स, यहाँ पे मैं कोको पाउडर यूज़ करी, मैं रोज़मोर कंपनी का यूज़ कर रही हूँ। आप अच्छी कंपनी का पाउडर यूज़ करेंगे तो केक का जो जायका है, अब पेस्ट्री का जायका बहुत अच्छा आएगा, ठीक है। ये देख लो, मैं रोज़मोर कंपनी का जो है कोको पाउडर यूज़ करती हूँ। अब इसमें और कोको पाउडर डालूँगी मैं, साथ ही इसमें ऐड कर दूँगा बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, साथ ही इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा मैदा। अब इसको विस्क की मदद से मैं स्मूथ सा बैटर रेडी कर लूँगी। देखिए मैं विस्क की मदद से मिक्स करते जा रही हूँ, एक स्मूथ सा बैटर जो है वो रेडी कर रही हूँ। कोई लम्स नहीं है आपके बैटर में, स्मूथ सा बैटर आपका होना चाहिए, ठीक है। अब इसमें बकाया जो है मतलब वो ऐड करूँगी, साथ ही इसमें ऐड करूँगी मैं एलमंड एसेंस, ठीक है। आपके पास एलमंड एसेंस यूज़ कर लें, आपके पास अगर वनीला एसेंस हो वनीला एसेंस यूज़ कर लें, ठीक है। थोड़ा सा वनीला एलमंड एसेंस डाला, उसको अच्छी तरह मिक्स करूँगी, एक स्मूथ सा बैटर रेडी करूँगी, फिर आपको दिखाती हूँ। मिक्स करते जाएं अच्छी तरह और उसको एक स्मूथ सा बैटर रेडी कर लें आप। ये देखिए व्यूअर्स,
केक का बैटर जो है हमारा रेडी हो चुका है। पेस्ट्री का जो बैटर है इतना स्मूथ और कोई लम्स नहीं है इसके अंदर। ये देख लो, आपका बिल्कुल ऐसा बैटर होना चाहिए। अब मैं इसको माइक्रोवेव सेव बाउल में डालूँगी। इसको मैंने तेल और मैदे से ग्रीस करके डस्ट कर लिया था मैदा इसको, और इसको मैंने ग्रीस कर लिया मैदा डाल के, ठीक है। अब मैं इसमें बैटर डालती हूँ। ये देखिए व्यूअर्स, मैंने डाल दिया। अब मैं इसको टैप कर रही हूँ ताकि एयर बबल्स हैं वो रिमूव हो जाए। देखिए मैंने डाल दिया। अब इसमें बेक करूँगी 10 मिनट के लिए। ये देखिए व्यूअर्स, मैंने रख लिया। मैं इसको बेक करूँगी। बेक हो रहा है 10 मिनट पर, आप देख सकते हैं। इस पर आपकी बिल्कुल नीट एग्जैक्ट यही होनी चाहिए। 10 मिनट में मिलती हूँ, आपको दिखाती हूँ अपना। ये देखिए व्यूअर्स, आफ्टर 10 मिनट्स हमारा केक जो है परफेक्टली बेक हो चुका है। ये देखिए बहुत सॉफ्ट बेक हुआ है। ये देख लें, आप देख लें कितना सॉफ्ट बेक हुआ है। गर्म है, इसकी वजह से ये टूट रहा है हाथ लगाने से। इसको हम ठंडा होने देंगे और उसको निकालेंगे। आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए हम डाल रहे हैं नाइफ बीच में। ये देखिए हमारा केक जो है बिल्कुल बेक हो चुका है, परफेक्टली बेक हुआ है। ये देखिए आपको अगेन दिखाती हूँ। इसको हम ठंडा होने देंगे, फिर इसमें निकालेंगे। देखिए कितने झटपट 10 मिनट्स में जो हमारा केक है वो बेक हो गया।